खांसी आशिकों का है, ये सब की सब दवाइयाँ ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर जाती हैं, ये हमारे दिमाग तक पहुंचती है। बाकी कोई दवाइयाँ दिमाग तक पहुंचती नहीं है, इसलिए काम नहीं करती हैं। जितनी ये दवाइयाँ दिमाग तक पहुंचती हैं तब उसमें जो केमिकल चेंजेस होती हैं उसको नॉर्मलाइज करती हैं और समय लगता है। 1 महीने से लेकर 3 महीने लगते हैं। लगातार व्यक्ति अगर ये खाता रहे तो किसी भी तरह के मानसिक रोग को, डिप्रेशन को, नींद न आने की समस्या को, घबराहट को, हाथ पैर में सुनपन को, पैर में दर्द को, पैर में झुंझुनाहट को, आँख फड़फड़ाने को और पेट में गड़बड़ होने को, सारी चीज ठीक की जा सकती है। क्लियर है? एक गोली दिन में 3 बार पानी के साथ दें या 2 गोली दिन में 2 बार पानी के साथ दें। लगातार लेने से ये सकारात्मक प्रभाव आता ही चला जाएगा। क्लियर है? फैट में टेबलेट इसलिए होती है क्योंकि हमारे मेटाबॉलिज्म को ये थोड़ा पंप अप करे। जो हमारा मेटाबॉलिज्म होता है, जितना मेटाबॉलिज्म अच्छा और सुचारू रहेगा उतनी तरीके से ये फैट जो है उसका मेटाबॉलिज्म होगा। अन्न का प्रयोग कम करना है। जो काम शुगर में हम करते हैं, जैसे जौ का आटा खाना, खाली पेट रहना, फ्रूट्स खाना, एक्सरसाइज करना, जो काम हम शुगर में करते हैं वही शुगर का काम आपने फैट अवे पे जो फैट वाला व्यक्ति है उसको समझाना है। सेम, कोई अलग से कुछ नहीं करना। जौ की रोटी खिलानी है, फ्रूट ज़्यादा खिलाना है, अन्न कम देना है, खाली पेट ज़्यादा रखना है और फैट में टेबलेट साथ में देनी है 2 गोली दिन में। किसके साथ? एलो संजीवनी के साथ या एलोवेरा जूस में श्री तुलसी और श्री हल्दी डाल के उसके साथ। क्लियर है? किसने कुछ पूछना इसके बारे में? जी, ये जो है जो फैट टेबलेट है इसका सबसे ज्यादा प्रोटीन जो काम है वो हमारे मेटाबॉलिज्म के ऊपर है, हमारी भूख के ऊपर है, हमारे लीवर के ऊपर है। ये सब काम करने से ऑटोमेटिकली जो मेटाबॉलिज्म हमारा छोटा फास्ट होगा। आज हम लोग जो बात करेंगे वो है इन्फेक्टोनिल के ऊपर। ये हमारा नया प्रोडक्ट है और इसके बारे में सुचारू जानकारी होना आपको बहुत जरूरी है। यस। किसी व्यक्ति को जुकाम हो, किसी कारण से हो, किसी व्यक्ति को जुकाम हो, किसी कारण से हो, किसी व्यक्ति को बुखार हो, किसी कारण से हो, किसी व्यक्ति को पेट में हल्के फुल्के मरोड़ और लूज मोशन हो, चाहे किसी कारण से हो, हमारे ब्लड में इन्फेक्शन हो, पिंपल्स हो, दाने हो, हमारे एक्जिमा हो, तफड़ हो, सोराइसिस हो, किसी कारण से हो, उन सब में हमने इन्फेक्टोनिल देनी ही देनी है। चाहे अकेले दें, चाहे आप ब्लड प्योरीफायर के साथ दें। क्लियर है? यस। इन्फेक्टोनिल टेबलेट में जो ये हमारी मजिस्टा है, गुरुजी या तुलसी और गूगल है, ये सबसे बड़ा एंटीबायोटिक है। अगर आप मान लीजिए जो आप सबसे स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक आप मानते हैं, जिस भी एंटीबायोटिक को स्ट्रॉन्ग मानते हैं, उस एंटीबायोटिक के तुलना में ये इन्फेक्टोनिल खड़ी हो सकती है और जो असर आपको वो एंटीबायोटिक देगी वही असर जो इन्फेक्टोनिल सिरप है वो देगा। बच्चों के लिए इससे बड़ा कोई अमृत नहीं है। जिन बच्चों को पेट खराब हो रहा है किसी भी कारण से, जुकाम जल्दी हो जाता हो, इन्फेक्शन हो जाती हो, स्किन की कोई प्रॉब्लम हो, कोई भी इम्यूनिटी कम हो, उसका गला खराब होता हो, टॉन्सिल हो जाते हो, पीठ में दर्द हो, गैस हो, बदहजमी हो, सब में आंख बंद करके आप ये इन्फेक्टोनिल बच्चे को दे सकते हैं। 5 ml दिन में 2 बार। इस प्रोडक्ट के बारे में बताना बहुत जरूरी था क्योंकि इन्फेक्टोनिल जो टेबलेट है और जिसमें इन्फेक्टोनिल जो सिरप है वो हमारा ब्रांड न्यू प्रोडक्ट है और बहुत ही रिसर्च के बाद तैयार किया गया है। इसका जो रिजल्ट है वो काबिल तारीफ है। एक बार जब आप उसको यूज़ करना शुरू करेंगे तो आपको रिजल्ट उसके सामने आएंगे। ये किसके साथ देना है? बच्चा जो 4 साल से ऊपर का हो उसको ले सकते हैं। 4 साल से छोटे बच्चों को देना ठीक नहीं है जी। बड़ों के लिए 3 चम्मच 2 बार, 3 टीस्पून ट्वाइस अ डे। आज इस प्रोडक्ट के बारे में बात करना बहुत जरूरी है। ये हमारा नंबर 1 फ्लैगशिप प्रोडक्ट है। आप भी जानते हैं इसका इफेक्टिवनेस बहुत ज़्यादा है। ये आप सब लोग जानते हैं, छोटी टीका आपने आजमाया हुआ है और कोरोना ने इस प्रोडक्ट में पूरी शॉर्टेज कर दी थी। इतना प्रोडक्ट हमारा बिका था, मेरी क्लिनिक में प्रोडक्ट नहीं मिल रहा था। ये इतना ज़्यादा ही सेल हुआ था कोरोना के टाइम। इस प्रोडक्ट के बारे में आप समझते हैं कि नहीं? एलो कफ केयर सिरप नाम से ही शो होता है। ये जो प्रोडक्ट है ये खांसी का प्रोडक्ट है, हाँ कि ना? तो आप कैसे देंगे इसको? खांसी तो कई तरह की होती है, कैसे आप देंगे? कौन सी खांसी में देंगे इसको?
कौन सी खांसी में देंगे, ये समझ पाना बड़ा मुश्किल है। तो आज मैं आपको 99% तरह की खांसी और ये कैसे देना है, ये आज मैं विवरण आपको दूंगा। सबसे पहले ध्यान से सुनिए, सब लोग पेन पेन छोड़ दीजिए और सिर्फ कान से सुनिए, जो मैं बोलना जा रहा हूँ कान से सुनिए। 4 तरह की खांसी होती है, सब तरह की 4 तरह की खांसी मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, अच्छी तरह आप समझ लीजिए, बड़ा इजी है। पहली खांसी होती है, आदमी लंबा सांस नहीं लेता और खांसी करता ये पहली तरह की खांसी है, ये सबसे खतरनाक तरह की खांसी है। इसमें लोअर इन्फेक्शन होती है, आप निमोनिया हो सकता है, सीओपीडी हो, कोई और भी हो सकता है, कई तरह की बीमारी हो सकती है, लोअर लंग्स की बीमारियां छोटी छोटी खांसी बार बार ये। और एक होता है सीओपीडी वाली खांसी, जो सिगरेट ज़्यादा पीते हैं, जो तंबाकू ज़्यादा पीते हैं या चरस वगैरह लेते हैं, या वो जो सिगरेट ज़्यादा पीते हैं, ये छाती के ऊपर वाली थोड़ी इन्फेक्शन होती है, उसमें खांसी कहते हैं। उसकी ध्यान सुनिए, सुना है दोबारा, लंबा सांस लेगा, देखिए एक लंबा सांस लेगा और बहुत देर तक खांसी करता रहेगा, ये उन लोगों को होते हैं जिनको सिगरेट होती है। तीसरी तरह की खांसी होती है अस्थमैटिक खांसी, अस्थमाई खांसी ये खांसी होती है अस्थमैटिक खांसी। इसमें आदमी थोड़ी थोड़ी देर बाद जोर जोर से खांसता रहता है, ये थोड़ी सी कम सीरियस होती है। अस्थमैटिक वाले बहुत सारे लोग हैं, उनको थोड़ी कम सीरियस होती है, और जो सबसे कम सीरियस होती है वो सबसे ज़्यादा जोर से सुनाई देती है। जो काम सबसे कम सीरियस होती है वो सबसे जोर से सुनाई देती है। आदमी लंबा सांस लेगा, ये देखिए एक सिंगल ब्लो, एक लंबा सांस लेगा ये है सबसे आसान खांसी, यहाँ की खांसी होती है। ये इन्फेक्शन हो जाए, गला खराब हो जाए, एलर्जी हो जाए, उसके बाद भी खांसी हो जाती है, उसको ये कहते हैं सिंगल ब्लो ब्रोंकियल एलर्जीज। अब करना क्या है, जो पहली तरह की खांसी है, इसमें आदमी लंबा सांस नहीं ले रहा, खांसी कर रहा ये जो खांसी है, इसमें क्या करना है, एलो कफ केयर सिरप तेज गर्म पानी में डालना है, उसमें 2 ड्रॉप तुलसी डालनी है और थोड़ा सा अदरक का पीस डालना है, थोड़ा सा शहद डालना है, और उसको सिप सिप करके चाय की तरह पीना है। क्लियर हो गया। दूसरी तरह की खांसी, दूसरी तरह की खांसी क्या है, जिसमें आदमी जो सीओपीडी वाला होगा लंबा सांस लेता ये वाली खांसी होती है। इस खांसी में जो हमारे नीचे से जोर लगता है बहुत ज़्यादा, इसमें हमने गर्म पानी लेना है, उसमें केवल श्री हल्दी डालनी है 4 बूंदे, और उसको चाय की तरह पीना है, और साथ में एलो कफ केयर सिरप विदाउट पानी डाले डायरेक्ट 3-3 चम्मच दिन में 3 बार देना है। क्लियर है। तीसरी तरह की खांसी जो मैंने आपको बताई, ये आदमी उसमें सिंगल ब्लो में सांस लेता है और 2 दिन उसमें छोड़ता है, जैसे अस्थमा वाला खांसी होता है, लंबा सांस ले, ज़्यादा लंबा सांस लेगा ऐसा लगेगा तो बलगम निकाल रहा है। तो ऐसी कंडीशन में हमने एलो कफ केयर सिरप गर्म पानी में डाल के, साथ में एलो च्यवन गोल्ड 1-1 चम्मच सुबह शाम, और साथ में इम्यून 20X टेबलेट 1-1 गोली दिन में 3 बार देना ही देना। क्लियर है। चौथी तरह की खांसी, चौथी तरह की खांसी होती है सिंगल ये जो खांसी है, इसमें एलो कफ केयर सिरप नहीं देना, इसमें एलो कफ केयर सिरप नहीं देना, केवल श्री तुलसी और श्री हल्दी गर्म पानी में डालकर सिप सिप करके पिलाना है, और साथ में एलो च्यवन गोल्ड 1-1 चम्मच सुबह शाम देना। क्लियर है। जी जो भी 5 साल से ऊपर का बच्चा है उसको एलो कफ केयर सिरप दे सकते हैं, आप 1-1 चम्मच करके दे सकते हैं, और रेगुलर आप उसको दें। जिनको प्रोडक्टिव खांसी होती है, जिसमें बलगम ज़्यादा होती है, उसमें आपने इम्यून 20X ऐड कर देनी है। जिसमें आपको एलर्जी ज़्यादा है, उसमें हल्दी ऐड कर देनी है। वैसे भी आपको सबको एक बात बताता हूँ, इस पूरी ब्रह्मांड में एलर्जी का कोई इलाज नहीं है, कोई इलाज इस पूरी दुनिया में एलर्जी नाम की चीज का कोई इलाज नहीं है, सिवाय श्री हल्दी के या हल्दी के या श्री हल्दी।
क्योंकि आयुर्वेद और आंसी। तो श्री हल्दी मेरा फेवरेट प्रोडक्ट है। क्यों? क्योंकि मुझे रियलिटी में इस प्रोडक्ट से प्रेम है, प्यार है, क्योंकि इस दुनिया में जिसका कोई नहीं उसका श्री हल्दी है। अब श्री हल्दी के मैं ऐसे गुणगान क्यों रहा हूं, आप ध्यान से सुनिए। अगर आप नॉर्मल हल्दी एक एक चम्मच घोल के दिन में 10 बार भी लें तब भी आपको उतना आराम नहीं आएगा, क्योंकि जो हमारी श्री हल्दी है उसमें हल्दी के साथ काली मिर्च और केसर है कि नहीं? जो काली मिर्च और केसर की मौजूदगी में हल्दी 2000 गुना ज्यादा काम करती है। हल्दी और काली मिर्च और केसर की मौजूदगी में हल्दी 2000 गुना ज्यादा काम करती है। तो जो क्वांटिटी आप 1 ग्राम ले रहे थे वो आप 2000 ग्राम लोगे तब आप श्री हल्दी से कम्पीट कर पाओगे, नहीं तो श्री हल्दी का कोई सानी नहीं, कोई कंपटीटर नहीं। आपको श्री हल्दी कोई भी एलर्जी को ठीक करने के लिए देनी ही पड़ेगी। हल्दी जो है आप ही गांठ बना दीजिए, कोई आपके पास आए कि हमारे फूड एलर्जी है, पेट की एलर्जी है, स्किन की एलर्जी है, आंखों की एलर्जी है, बाल की एलर्जी है, सोराइसिस है, कोई बीमारी आपकी कोई एलर्जी के लेके आए, आपने उसको श्री हल्दी देना ही देना है। कोई ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, श्री हल्दी उसको देना ही है। प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है तो 5 बूंदे दे दें, नहीं तो 3-3 बूंदे दिन में 2 बार लगातार पेशेंट को कंटिन्यूसली देते रहें, जिससे कि आपकी जो पेशेंट की इम्यूनिटी है वो दिन प्रतिदिन बढ़ती रहे और जो उसकी इम्यूनोग्लोबुलिन्स है वो इतने स्ट्रॉन्ग हो जाए कि एलर्जी को परमानेंट खत्म कर दें। क्लियर है? ये होती है सुबह उठ के छींके आती हैं और उनकी एज 60 साल से कम है। ध्यान से दीजिएगा, जिनको नेजल एलर्जी है, छींके, जुकाम, गला खराब, मेजरा बार बार हो जाता है, सुबह उठने पे 10-10 बीपी छींके मारती आदमी आता है और नाक से पानी निकलता है, उसके सिर भारी हो जाता है, ऐसे लोगों को गर्म पानी में श्री तुलसी श्री हल्दी डालकर कॉन्टिन्यूसली सुबह और शाम कई महीनों तक लेते रहना चाहिए। लेकिन जिनकी उम्र 60 साल से ऊपर है उनको ज़्यादा देर तक श्री हल्दी श्री तुलसी नहीं देनी चाहिए। क्लियर है? क्लियर है किसी को?